दिया, कहता कुछ नहीं होता कुछ नहीं होता। उसके बाद लड़की चली गई, इसने नकली टिक्का भरा और रख दिया। इसमें ज्ञान है, अतरेजा डॉक्टर नहीं है, उसका नाम लेकर चला रहा है, पर ज्ञान ने मारी है। उसके बाद ये फरार पुलिस वाले इसको ले गए कस्टडी में ताकि पब्लिक कुछ कर ना दे, इसलिए इसको पहले लगा दिया। पहले भी इसने कई बंदे मारे हैं। आज मेरी लड़की मारी है, खांसी दवाई देने के बजाय टीका लगा के उसको मार दिया। जी जी जी। क्या नाम था बेटी का, कितनी उम्र थी, कैसे क्या हो गया था, क्या बीमारी थी इसको? कुछ नहीं बीमारी थी, ठीक ठाक थी, स्वस्थ थी। खांसी की दवाई लेने इसने टीका लगाया और मार दी इसने। जी जी जी। तो कब आए थे दवाई लेने के लिए? अभी आधा घंटा पहले आए थे, उसी टाइम मार दी। कौन सा क्लिनिक है ये ज्ञान है, डॉक्टर ज्ञान ने तरावड़ी के रेलवे रोड पे। तो आप ये लाइव तस्वीरें देख सकते हैं, एक बेटी की यहाँ पर डेथ हो गई। झोला छाप है, झोला छाप, ज्ञान झोला छाप ने दवाई दी है, इस पे कार्रवाई की जाए। झोला छाप के डॉक्टर के ऊपर कार्रवाई की जाए। ये नाम लेता है, वो रखा हुआ है अतरेजे का बोर्ड लगा के, झोला छाप डॉक्टर है। और डिग्री वगैरह नहीं है? नहीं है, इसके पास नहीं है। ये कहते मेरी सब सेटिंग है, मुझे कोई कुछ नहीं कर सकता। मैंने पहले कितना कुछ किया है, आज तक कुछ हुआ है, अब क्या होगा? अब नहीं कुछ होता मेरा। लगा दिया गया। ये लाइव तस्वीरें हम आपको इंडिया पत्रकार तस्वीरों को आप ज़्यादा जरूर शेयर करें। आप देख सकते हैं तरावड़ी थाना प्रभारी जानकारी जुटाते हुए नजर आ रहे हैं। तस्वीरों को आप ज़्यादा जरूर शेयर करें। आप देख सकते हैं वासुदेव कॉलोनी के पास रहने वाली बताई जा रही है। और फिलहाल खुद आई है जी, डेयरी मोहल्ला की रहने वाली बताई जा रही है। इसने टिक्का लगाया, 7 दिन मैंने इसको कहा ठीक तो करते, गलत लगे इसको ठीक तो करते। एक इसने नकली टिक्का भरा, 7 घंटे पहले तो लगाया, मैं तो ये लगाया, मैंने ये तो लगाया ही नहीं। मैं खुद टिक्का तब लगाता हूँ जब सीट खुद बदलवाता हूँ, मेरे सामने बदल। इसने 2 टिक्के उसी का क्या नाम है इसका? करनाल जिले का कस्बा तरावड़ी शहर के रेलवे रोड से हम आपको लाइव तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहाँ पर आप देख सकते हैं डॉक्टर की लापरवाही से प्रशासन सोया हुआ है। प्रशासन नहीं, शहर सोया हुआ क्या? अरे हमारे तो लोग मर रहे हैं और कौन मर रहा है अचानक है? पकड़ो इसको, कम से कम बंद कराओ इसको हॉस्पिटल यार, कम से कम गलत तरीके से थोड़ा तो जान दो यार तुम लोग तरावड़ी वालों। साथ में कुछ हो रहा है, उसका विरोध तो करना सीखो कम से कम। कुछ चेक किया, सीधा इंजेक्शन है।